हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग डाबर हनी टफ सिरप के बारे में जानेंगे। इसके उपयोग के बारे में जानेंगे, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानेंगे, डोज के बारे में जानेंगे, मैन्युफैक्चरिंग के बारे में जानेंगे, साथ ही इसका मार्केट में क्या प्राइस है यह भी जानेंगे। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हर दवा से लेकर रिलेटेड अपडेट आपको सबसे पहले मिले। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डाबर हनी टफ सिरप एक आयुर्वेदिक तत्व के बारे में जाने। तुलसी 50 मिलीग्राम, मुलेठी 50 मिलीग्राम, बनस्पा 50 मिलीग्राम, कंटकारी 50 मिलीग्राम, सुनीति 25 मिलीग्राम, पिपली 25 मिलीग्राम, वाशिका 25 मिलीग्राम, सती 25 मिलीग्राम, शुद्ध शहद 175 मिलीग्राम होता है। डाबर हनी टफ सिरप के उपयोग के बारे में जाने तो यह सभी प्रकार के खांसी मिली जाने वाली दवा है, जैसे सूखी खांसी, बलगम खांसी, कुक्कुड़ खांसी और गले में जलन को भी राहत देता है और गले के खराश को भी ठीक करता है। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में जाने तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, क्योंकि यह पूरा तरह से एक आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन है। ठीक है। डोज के बारे में जाने तो बच्चा 1 चम्मच दिन भर में 3 से 4 बार ले सकता है और बड़ा आदमी 2 चम्मच दिन भर में 3 से 4 बार ले सकता है। इसके मैन्युफैक्चरिंग के बारे में जाने तो इसका मैन्युफैक्चरिंग डाबर कफ सिरप करती है और साथ ही साथ मार्केट में 118 रुपये में उपलब्ध है। यह आपको किसी भी दुकान पर मिल जाएगी। इस दवा को लेने से पहले आप अपने डॉक्टर का सलाह और परामर्श जरूर ले लें, तभी इस दवा का उपयोग खुद पर या अपने बच्चों पर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।